तो हेलो दोस्तों, चला आया हूँ एक न्यू वीडियो लेके। तो दोस्तों आज करने वाला हूँ अंडर 10,000 के अंदर पीसी बिल्ड। तो दोस्तों इस पीसी बिल्ड में आपको जीपीयू देखने को मिल जाएगा। तो कौन सा जीपीयू है तो वीडियो को पूरा देखना। तो दोस्तों आपका बजट 10,000 के अंदर है तो आराम से हो जाएगा। अंडर 10,000 में तो आपको बता दिया हूँ करने वाला हूँ पीसी बिल्ड, लेकिन इस वीडियो में आपको 8,000 के अंदर पीसी बिल्ड करने वाला हूँ विथ जीपीयू। तो आपको एक्स्ट्रा रैम एंड स्टोरेज चाहिए तो आप एड ऑन कर सकते हो अंडर 10,000 में। चलिए वीडियो को चालू करते हैं। मैं इधर मदरबोर्ड H61 जेब्रॉनिक्स का यूज करने वाला हूँ एंड एक फैन है एंड एक प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा i3 थर्ड जनरेशन का। तो वो ठीक ठाक ही है इस प्राइस में, तो कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो दोस्तों मैं 4GB रैम यूज करने वाला हूँ। तो इस मदरबोर्ड में आपको NVMe सपोर्ट नहीं देखने को मिलता है। तो SSD में 128GB स्टोरेज यूज करने वाला हूँ, आप ज्यादा कर सकते हो। तो मेरा बजट है अंडर 10,000 में, लेकिन अंडर 10,000 में तो मैं नहीं करूंगा, अंडर 8,000 में करने वाला हूँ पीसी बिल्ड। तो दोस्तों मैं मदरबोर्ड, रैम एंड फैन एंड स्टोरेज, SSD जो भी यूज करने वाला हूँ वो आपको कम्बो देखने को मिल जाएगा फ्लिपकार्ट में। तो मैं उसका लिंक दे दूंगा, उसमें आपको देखने सभी चीज देखने को मिल जाएगा। एंड कैबिनेट आपको प्राइस लगभग 1600 का देखने को मिल जाएगा। तो कैबिनेट के साथ आपको पावर सप्लाई देखने को मिल जाएगा 400 वाट का। मैं इस बजट में जीपीयू यूज करने वाला हूँ GT 730। तो इस जीपीयू मेरे को तो बहुत अच्छा लगा, क्योंकि इसमें 4GB आपको देखने को मिलता है रैम एंड DDR3 है इसमें। तो क्लॉक स्पीड आपको ठीक ठाक ही देखने को मिलता है। तो दोस्तों आप फ्री फायर, BGMI एंड जो भी आप गेम खेलना चाहते हो तो आप आराम से 30 FPS प्लस गेम खेल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है आपको। आप एक ऑफिस के लिए कंप्यूटर लेना चाहते हो तो इस बजट में तो आराम से ले सकते हो। आप गेमिंग करना चाहते हो तो आप ले सकते हो, लेकिन उतना FPS नहीं देखने को मिल जाएगा आपको। 30 FPS देखने को मिलता है, 25 FPS देखने को मिल जाएगा आपको। तो ये रहा इसका पीसी बिल्ड। 8,000 के अंदर आपको जीपीयू देखने को मिल जाएगा, सब चीज आपको देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।